بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شینشین پر ڈائز پر تشریف فرما محترم جناب سلطان شاہ باوا صاحب سید عبداللہ جیلانی صاحب میرے بھائی جناب ہرجی بھائی سجو صاحب جو بی ایم پی کے نیشنل وائس پریزیڈنٹ ہیں ابراہیم صاحب شکیل سما صاحب ممبئی سے تشریف لائے مجلس اتحاد المسلمین کے سابق رکن اسمبلی محترم جناب وارث پٹھان صاحب اور میرے تمام مجلس پارٹی کے رفقا اراکین معزز حاضرین کرام بزرگان ملت میرے نوجوان ساتھیوں میری زدہ اور ماں اور بہنوں میں سب سے پہلے آپ تمام کا بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر آج کے اس جلسے میں آپ نے شرکت کی آپ کا بے حد شکریہ یہ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے مجھے دوبارہ اس بنی پچھم کی سرزمین پر آنے کا موقع دیا اور اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ دوسری مرتبہ بھی جب مجھے موقع ملا ایک بہت بڑی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں آپ نے اس جلسے میں شرکت کی میں بنی پچھم کی عوام کو اس بات کا وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی جب تک مجھے زندہ رکھے گا اس سرزمین پر بسنے والے چاہے وہ غریب ہوں مظلوم ہوں میں آپ کی بات کرتا آیا ہوں آپ کی بات کرتا رہوں گا آپ کی انصاف کی لڑائی یہ آپ اس میں اکیلے نہیں ہے میں اور ہماری پوری پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہے اور میں آپ کو اس بات کا وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی بنی پچھم کے عوام کی جو تکالیف ہے وہ انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین کو اللہ اگر یہاں سے کامیاب کرے گا اس کچھ کی بھوج ودھان سبھا سے تو جو شخص آپ کی ووٹ سے آپ کی دعاؤں سے کامیاب ہو کر جائے گا وہ آپ کی ناانصافی کی آواز کو گجرات کی ودھان سبھا میں اٹھائے گا وہ آپ کی تکالیف کا ذکر کرے گا اور میں اس بات کو بھی جانتا ہوں کہ مجھے یہ بتلایا گیا کہ 30 سال میں پہلی مرتبہ الیکشن کے دوران میں بنی پچھم کے اس علاقے میں ایک جلسہ ہو رہا ہے یہ بھی بڑی افسوسناک بات ہے کہ بڑی بڑی پارٹیاں ہیں مگر بنی پچھم کی عوام کے درمیان میں آنے سے وہ کتراتے ہیں اس سے ایک بات صاف ظاہر ہوتی ہے کہ ان کو یہاں پر بسنے والی عوام سے محبت نہیں ہے اور میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ مجلس آپ کے ساتھ تھی اور مجلس اتحاد المسلمین آپ کی لڑائی لڑتی رہے گی آپ جانتے ہیں کہ 25 جولائی کو میں نے پہلی مرتبہ جب یہاں پر آیا تھا تو بنی پچھم کے ذمہ داروں نے مجھ سے ملاقات کی اور کہا کہ یہاں پر ہم کو جو ایشیا کا سب سے بڑا گراس لینڈ کا ایریا ہے یہاں پر جو مویشیوں کو فارسٹ ایکٹ 2005 کے تحت ان کو حقوق نہیں دیے جاتے مجھے یہ بھی آپ نے بتایا تھا کہ ڈانگ کے فارسٹ میں وہاں پر فارسٹ ایکٹ کے تحت ان کو رعایتیں دی گئیں ڈانگ کے فارس کے علاقے میں رہنے والوں کو گجرات کی سرکار نے ان کے لیے ان کی ترقی کے لیے بڑی بڑی سکیموں کو تیار کیا مگر بنی میں جو مالداری لوگ رہتے ہیں جن کی مویشی ہے جن کا جانور ہے ان کو فارسٹ ایکٹ کے تحت
उनको रियायतें नहीं दी गई है। तो मैंने पार्लियामेंट में 25 जुलाई को सवाल का जवाब भी दिया गया, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी की सरकार ने खुद इकरार किया कि यहां की जनता को फॉरेस्ट एक्ट के तहत गुजरात सरकार उनको तमाम वो सहूलतें नहीं दे रही है। तो मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला इस बात की कि हम इस लड़ाई को जारी रखेंगे। और इसीलिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने ये तय किया कि गुजरात की विधानसभा के जो चुनाव होने जा रहे हैं और कच्छ में और भूज विधानसभा में 1 दिसंबर को वोटिंग का दिन है, मतदान का दिन है, और आपकी लड़ाई लड़ने के लिए, आप तमाम मुस्लिमों के मसाइल को हल करने के लिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने तय किया है कि यहां की विधानसभा से, भूज की विधानसभा से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने तय किया है कि इंशाअल्लाह ताला मेरे छोटे भाई मोहतरम जनाब शकील समा साहब यहां से मजलिस के उम्मीदवार रहेंगे। तो मेरी आप तमाम से यह गुजारिश है, यहां के बुजुर्गों से मेरी अपील है, यहां के बुजुर्गों से मेरी अपील है कि आप इस नौजवान की सरपरस्ती करिए। यहां के बुजुर्गों से मेरी इल्तिजा है कि आप इस नौजवान का हाथ पकड़कर आप उसको राह दिखाइए। मेरी यहां के बड़े जिम्मेदारों से अपील है कि आप इस नौजवान के सर पर हाथ रखिए, इसके लिए दुआ करिए, ताकि ये जब कामयाब हो जाएगा तो वो इंशाअल्लाह यकीनन उन बुजुर्गों के ख्वाबों को पूरा करने की कोशिश करेगा। मैं यहां के नौजवानों से अपील कर रहा हूं कि एक नौजवान को हमने अपना उम्मीदवार बनाया है ताकि वो आपकी आवाज को गुजरात की विधानसभा तक पहुंचा सके। तो नौजवानों से मेरी अपील है कि आप इस नौजवान की कामयाबी के लिए आगे बढ़िए और ये समझिए कि शकील समा कैंडिडेट नहीं है बल्कि आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार हैं। मैं बन्नी पश्चिम की हमारी इज्जतदार माओं तक यह पैगाम पहुंचाना चाहता हूं कि आप अपने बच्चों की तालीम के लिए फिक्रमंद हैं, आप पीने साफ पीने के पानी के लिए आपको तकालीफ उठानी पड़ती है। मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि आप मजलिस के उम्मीदवार जनाब शकील समा साहब को कामयाब करिए, मजलिस के हक में अपना वोट दीजिए। इंशाअल्लाह ताला बन्नी पश्चिम में जो बरसों से नाइंसाफी हो रही है, हम उस नाइंसाफी को खत्म करने की पूरी कोशिश करेंगे। मैं आपके दरमियान में खड़े होकर एक तल्ख हकीकत आपको बयान कर रहा हूं, यकीनन हमारा देश, इसमें लोकतंत्र है, जमहूरियत है, संविधान है, जिसको बाबा साहिब अंबेडकर ने बनाया था। और बाबा साहिब अंबेडकर ने जब संविधान और उस मुल्क के आईन को, कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया, तो बाबा साहिब ने हम तमाम मजलूमों को, कमजोरों को एक पैगाम दिया कि संविधान तो मैंने बना दिया मगर इस आईन में, इस कॉन्स्टिट्यूशन में जो हुकूक और हक की मैंने बात लिखी है, अगर आपको उसको हासिल करना है, अगर आपको भारत के आईन में जो बात लिखी गई उसके प्रियाम्बल में, उसके तमहीद में, जिसमें लिखा गया कि लिबर्टी यानि आजादी, इक्वालिटी यानि मसावात, जस्टिस यानि इंसाफ, और फिर बात हुई भाईचारगी की, अगर ये चार चीजें इस मुल्क की गरीब आवाम को, इस मुल्क की दलित आवाम को, इस मुल्क की आदिवासियों को और गुजरात और बन्नी पश्चिम के आप तमाम को अगर हासिल करना है, तो याद रखिए जब तक आपके वोटों से आपका एमएलए जीतकर गुजरात की विधानसभा में नहीं जाएगा, आपके साथ नाइंसाफी कभी खत्म होने वाली नहीं है। जब कोई आपके वोट से जीत कर जाएगा तो उसकी जबान पर ना मोदी का डर होगा, ना उसकी जबान पर कांग्रेस का डर होगा,
ना उसकी जबान वो छोटे रिचार्ज की पार्टी से डरेगी, बल्कि वो सिर्फ आपका नुमाइंदा रहेगा, वो आपका खादिम बनकर रहेगा, वो आपके काम करेगा। इसीलिए मेरी आप तमाम से दर्दमंदाना अपील है कि 1 दिसंबर के दिन आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार जनाब शकील समा साहब, जिनका इंतखाबी निशान पतंग है, पतंग के निशान पर आप बटन दबाकर आप बन्नी पश्चिम के इंसाफ की लड़ाई का आगाज करेंगे। बहुत सी पार्टी के लोग आए, आपसे बुलंद बांग दावे किए और फिर जब चुनाव हो गया तो उसके बाद उन्होंने बन्नी पश्चिम की आवाम को भुला दिया। मगर असदुद्दीन ओवैसी आपसे वादा कर रहा है कि मैं यहां पर दूसरी मर्तबा आया हूं और इंशाअल्लाह अल्लाह जब तक मुझे जिंदा रखेगा मैं आपके दरमियान में आता रहूंगा। मैं सिर्फ इलेक्शन की वोट मांगने के लिए नहीं आया हूं आपके पास, वोट डालना आपका अख्तियार है और मेरी तरफ से इल्तिजा करना और भीख मांगना ये मेरा अख्तियार और मेरा हक है। मगर मैं मोहब्बत करता हूं और मोहब्बत करता रहूंगा, और मोहब्बत इसलिए करता हूं मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, क्योंकि जिस जगह पर नाइंसाफी को मैं देखता हूं, जिस जगह पर लोगों को दबाया जाता है, जिस जगह पर लोगों के उनके हुकूक को छीना जाता है, जिस जगह पर रहने वाले इंसानों को इंसानों के तौर पर नहीं देखा जाता, तो मुझे उस जगह से मोहब्बत हो जाती है। और याद रखो इस बात को आप कि आप कमजोर हैं, मेरी आंखों में वो मजबूत रहेगा इंशाअल्लाह ताला। और हम लड़ते आए हैं कमजोरों की लड़ाई, मजलूमों की लड़ाई, ये लड़ना ही हमको आता है, झुकना हमको नहीं आता। किसी इख्तदार की कुर्सियों पर बैठने वालों के उनके इख्तदार की ताकत के आगे हम सर नहीं झुकाने वाले हैं। हम अगर सर झुकाते हैं तो रब कायनात के आगे ही हमको लड़ना है, जिद्दोजहद करना है। और इसमें मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि आप हमारा ताउन करिए, हमारी मदद करिए, ताकि शकील समा यहां से जब कामयाब होगा वो आपकी कामयाबी होगी, वो आपके इत्तेहाद की कामयाबी होगी, वो आपके सियासी शऊर की कामयाबी होगी, वो बन्नी पश्चिम की आवाम की कामयाबी होगी, बल्कि इस बन्नी पश्चिम पर जो बेजुबान जानवर, यहां के फारस के लोग जो गड़े खोद देते हैं और गड़े में गिरकर यहां की भैंस तड़प तड़प कर मर जाती है, उन जानवरों से भी इंसाफ होगा, मैं आपसे वादा कर रहा हूं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये लड़ाई में, इस जिद्दोजहद में हम उसी वक्त कामयाब हो सकते हैं जब आप तमाम लोगों की दुआएं हमारे साथ होंगी, बुजुर्गों की सरपरस्ती हमारे साथ होगी, हमारी मां और बहनों की मोहब्बत और उनकी दुआएं हमारे साथ होंगी, और नौजवान उनका जज्बा हमारे साथ होगा, तो यकीनन इंशाअल्लाह ताला गुजरात की राजनीति में एक जलजला आएगा और इस विधानसभा से आएगा इंशाअल्लाह ताला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि मैंने पहले भी कहा था और आज भी कह रहा हूं कि बन्नी पश्चिम की सरजमीन, यहां का ग्रास लैंड एशिया का सबसे बड़ा ग्रास लैंड है। बल्कि मैं तो आपको यह बताना चाहूंगा कि प्रधानमंत्री, हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने बड़ी बड़ी बातें की थी और यहां की भैंस का भी जिक्र किया था। अब आप खुद सुनेंगे फिर मैं उसका जवाब दूंगा, मैं किसी का कर्जा बाकी नहीं रखता। तो आप सुनिए, अब आप सुनिए कि देश के प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं, सुनिए। यहां तक कि बन्नी भैंस, ये हमारी बन्नी भैंस तो दुनिया में अपना नाम कमा रही है। कच्छ में तापमान चाहे 45 डिग्री हो या फिर तापमान शून्य से नीचे हो, बन्नी भैंस आराम से सब कुछ रहती है और बहुत से रहती है। इसे पानी भी कम चाहिए,
भैंस को कोई दिक्कत नहीं होगी। एक दिन में ये भैंस औसतन करीब करीब 15 लीटर दूध देती है और इसे सालाना कमाई 2 से 3 लाख रुपए तक की होती है। मुझे बताया गया है कि अभी हाल में ही एक बंडी भैंस 5 लाख रुपए से भी ज्यादा में बिकी है। देश के और लोग सुनते हैं, उनको आश्चर्य होगा, बन्नी की भैंस 5 लाख रुपया, यानी जितने में 2 छोटी कार खरीदे हैं इतने में बन्नी की एक। ये 2 मिनट की तकरीर इनकी, अब आप बोलिए लंबा लंबा कौन छोड़ते हैं। देश के प्रधानमंत्री हैं और बोल रहे हैं कि बन्नी की भैंस 5 लाख में 45 डिग्री में भी दूर दूर जाकर अपना चारा खुद खा लेती है और 15 से 20 लीटर दूध देती है। प्रधानमंत्री को यह सुनना और समझना चाहिए, यहां की जनता उन भैंसों को पालती है, उन भैंसों को बड़ी इज्जत देती है। प्रधानमंत्री, आपने उन भैंसों के खाने का चारा छीन लिया, आपने, आपकी सरकार ने फॉरेस्ट एक्ट में उनको कोई रियायत नहीं दी। डांग के फॉरेस्ट में तो आपने फॉरेस्ट एक्ट 2006 का 5 का निकाल दिया, मगर बन्नी पश्चिम की जनता को आप भूल गए। प्रधानमंत्री को ये रन याद आता है, सारी दुनिया में दिखाते कि सफेद ये मट्टी है, उस सफेद मट्टी नहीं है प्रधानमंत्री। वो जब पानी आ जाता है तो नमक आ जाती है, सफेद दिखता है, तो ये फोटो लेके दिखाते, देखो सफेद मट्टी है। प्रधानमंत्री भूल गए, भाजपा भूल गई, और ये लोग इंसाफ नहीं करना चाहते बन्नी पश्चिम से। मैं आपको ये बताने आया हूं, आपको एक ऐसे विधायक की, ऐसे एमएलए की जरूरत है जो आपकी लड़ाई को गुजरात की विधानसभा में उठाए, और मेरी राय में शकील समाज से बेहतर कोई यहां से भूज का एमएलए नहीं हो सकता है। इसीलिए आपसे अपील करता हूं कि आप उनके हक में पतंग के निशान पर वोट दीजिए। प्रधानमंत्री ये भी जानते होंगे कि फॉरेस्ट वाले गड़े खोदते हैं, गड़े खोदते ना फॉरेस्ट वाले, आपकी भैंस गिरती है उसमें। अब प्रधानमंत्री, अगर 5 लाख की भैंस गड़े में गिर के जख्मी हो जाती है या मर जाती है तो कौन लेगा उसको, कहां से उसका इलाज होगा। मगर प्रधानमंत्री सारी देश में हर जगह भाषण देने में तो माहिर है। प्रधानमंत्री, जितना आप भाषण दे सकते हो उससे बढ़ के भाषण मैं दे सकता हूं, मगर आपको हम बता रहे हैं कि यहां पर यह हालात है, पीने के पानी का इंतजाम नहीं है। अच्छा, क्या कहा प्रधानमंत्री ने, अभी सुना आपने 4-5 दिन पहले गुजरात को मैंने बनाया, कहा था ना, तो बन्नी पश्चिम में पीने का पानी आपको मिला नर्मदा से, मिला आपको पीने का पानी, फिर गुजरात क्या बनाया प्रधानमंत्री आपने। प्रधानमंत्री को हम बताना चाहेंगे कि अगर एक पानी का टैंकर लाना है जानवर को पिलाने के लिए प्रधानमंत्री, तो 1200 रुपये देना पड़ता पानी के टैंकर के लिए। अब 15 लीटर दूध अगर बेच भी दिए तो कितना कमाएगा, 15 लीटर दूध बेचो और एक टैंकर खरीदो, क्या सौदा कर रहे हैं प्रधानमंत्री आप। वाकई में आपने गुजरात को बनाया लूटने के लिए से गरीबों से। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, फिर आप जानते हैं कि यहां पर एक जमाना था, बड़े बड़े लोग यहां पर आते थे, मगर अब आप देख रहे हैं कि इस रेगिस्तान के बड़े इलाके को केमिकल जोन बनाने के लिए यहां पर, शकील समा ने मुझे बताया कि कोई फैक्ट्री है क्या सोलारिस नाम की, और उसमें भी नौकरी मुकामी लोगों को नहीं मिलती है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, खावड़ा में अस्पताल कहां है नहीं मालूम हमको, और एक सरकारी अस्पताल में ना एक्सरे का इंतजाम है, ना अस्पताल में लेबोरेटरी है, मगर प्रधानमंत्री कहते मैंने गुजरात को बनाया है। अगर मासूम बच्चा पैदा होता है
तो 70, 50, 60 किलोमीटर दूर भूज है, वहां पर ले जाना पड़ता है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप जानते हैं कि लाइन ऑर्डर के मसले में दलित समाज के वकील देवजी भाई महेश्वरी का कत्ल कर दिया गया, इसका जिम्मेदार कौन है? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये एक तारीखी सरजमीन है, ये एक तारीखी सरजमीन है। जब मुल्क में पार्टीशन हुआ तो यहीं के एक बुजुर्ग ने, मौलाना अब्दुल रहीम पश्चिमी ने जो रोल अदा किया, वो सुबह खयामत तक कोई उनकी कुर्बानी को नहीं भूल सकेगा इंशाअल्लाह ताला। और जो लोग अल्पसंख्यक समाज को वो पड़ोसी मुल्क और जिना से जोड़ते हैं, हम उनको बताना चाह रहे हैं कि तुम अपने दिमाग का इलाज करा दो। हम मौलाना अब्दुल रहीम पश्चिमी के जानशीन हैं, हम उसके जानशीन नहीं है, ना हमारा उससे कोई सरोकार है। यहां पर पाकिस्तान से जंग हुई, 1965 की जंग और 1971 की जंग, तो कौन थे हाजी इब्राहिम सिराब से आया, कौन थे लोग गुलबेग? इन्होंने ही ठहर कर हथियारों से भारत की सरजमीन की और सरहद की हिफाजत की थी। और जो लोग पाकिस्तान से जंग के वक्त सरहद से हमारी भारत की जमीन की हिफाजत कर रहे हैं, आज उसी इलाके के भैंसों को गलों में डालकर मार दिया जा रहा है। आज इन्होंने अपनी जानों पर खेलकर भारत की जमीन की हिफाजत की, दोबारा करेंगे अगर जरूरत पड़ेगी तो। मगर क्या हो रहा है यहां पर? यहां पर रहने वाले कौन है? और रहने वालों के नाम के ऊपर, उनकी जबान के ऊपर, उनकी तहजीब के ऊपर उनसे नाइंसाफी की जा रही है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, याद रखिए, हमारी जमहूरियत की तल्ख हकीकत एक ही है कि आपकी आवाज होगी तो आपके वोटों से होगी। अगर आपके वोटों से आपका नुमाइंदा नहीं जीतता है तो फिर आपकी कोई सुनने वाला नहीं है। जब तक आप यहां मुत्तहदा तौर पर अपना एक एक वोट मजलिस के उम्मीदवार शकील समा के हक में देकर आप उनको कामयाब करेंगे, तो मैं आपसे गारंटी ले रहा हूं कि गुजरात की विधानसभा में आप यहां तक आवाज सुनेंगे। अगर असदुद्दीन ओवैसी दिल्ली में बैठकर 25 जुलाई को आपके लिए जमीन के मसले पर आवाज उठाता है तो उसकी कोशिश को आपने यहां पर सुना। और जब शकील समा गुजरात की विधानसभा में आपकी लड़ाई लड़ेगा तो आप सुनेंगे, आप शकील समा को कामयाब करिए। मैं भाजपा हुकूमत को यह बता रहा हूं कि इलेक्शन का चुनाव जरूर है, मगर याद रखो, अगर इस बन्नी पश्चिम की सरजमीन पर बसने वालों से ऐसा ही नाइंसाफी की जाएगी तो तैयार हो जाओ भाजपा वालों, हम रोड पर निकल कर आएंगे, भैंसों के साथ निकल कर आएंगे। यहां नहीं आएंगे हम, उस जगह पर आएंगे जहां पर मुख्यमंत्री का घर होगा, और वहां पर आकर हम तुम्हारे घर का घेराव करेंगे। हम नाइंसाफी के साथ जिंदा नहीं रह सकते, हमको इंसाफ मिलना चाहिए। इस सरजमीन पर बसने वाले बच्चों को स्कूल मिलना चाहिए, 40% हमारी बच्चियां स्कूल को नहीं जाती हैं, कौन जिम्मेदार है इसका? हमारे बच्चों को पढ़ना लिखना, उनको पढ़ाना चाहते हैं, कौन सा ऐसा मां बाप होगा जो नहीं चाहता कि उसका बेटा और बेटी पढ़ लिख कर आगे बढ़े? मगर स्कूल नहीं खोले जाते और सिर्फ दिल फरेब बातें की जाती हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे अपील है कि इस बार आपको एक अच्छा फैसला लेना है ताकि हम इंशाअल्लाह ताला अपनी आवाज को गुजरात की विधानसभा में भी जाएंगे। 27 साल से कांग्रेस पार्टी बीजेपी को नहीं हरा पा रही, 27 साल से। और अभी शकील समा ने अपनी तकरीर में कहा कि 2017 में आदम चक्की साहब को किसने हराया था, किसने हराया था आदम चक्की साहब को? आप तो वोट दिए ना आदम साहब को, दिए ना, कितनों ने दिया हाथ उठाओ। अब आप बताओ कि 14,000 वोट से कैसे हार गए? मैं तो नहीं रहा था, ये कांग्रेसी बोलेंगे ओवैसी आया है, ओवैसी आया है। अरे ऐसा बोलते जैसा कोई घर में दामाद आता है।
का वोट, कांग्रेस का वोट उनके आदम साहब को नहीं मिला और किसको मिला? अब जो बीजेपी के विधायक है उनको मिला। तो बताइए फिर हार किसकी वजह से होती है? कांग्रेस आकर सिर्फ यही बोलेगी, देखो भाजपा को हराना है, हम भी कह रहे हैं भाजपा को हराओ, मगर याद रखो मैं भाजपा को हराने के लिए अब अपने आप को मारने को तैयार नहीं हूं। मैं जिंदा रहना चाहता हूं, मुझे भी ताकत मिलनी चाहिए। आपने कांग्रेस को वोट दिया, कांग्रेस मोटी होती गई, मगर जब ये मोदी के सामने जाते ये पतले हो जाते हैं। कांग्रेस के 12 या 14 एमएलए 2017 के बाद भाजपा में दौड़कर चले गए। जब कोई नहीं पूछता उनको तो कैसे चले गए तुम बीजेपी में? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इन चीजों को आपको समझने की जरूरत है। जो पार्टी 27 साल से भाजपा को गुजरात में सत्ता में आने से नहीं रोक पाती है, वो आपके हक वोट के हकदार नहीं है। मेरे अजीज दोस्तों, आज मजलिस आपके दरमियान में है। हां, 2017 में आपके पास कोई मुतबादिल नहीं था, कोई विकल्प नहीं था, कोई ऑप्शन नहीं था। आज आपके पास एक मुतबादिल है, आज आपके पास एक विकल्प है, आज आपके पास एक ऑप्शन है, आज आपके पास एक बेहतरीन उम्मीदवार है जिसका नाम शकील समा है। आप इसका साथ दीजिए ताकि आपके मसाइल और आपके तकलीफ को हल किया जा सके। आप जानते हैं मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों कि गुजरात में क्या क्या नहीं हो रहा है, गुजरात में कौन कौन सी वाकयात नहीं होती हैं। आप बताइए कि एक 4 या 5-6 बच्चों को खेड़ा में गरबा में पत्थर फेंकने के इल्जाम में मजमे को इस तरह जमा किया जाता है और उनको रोड पर लाकर उन बच्चों की पिटाई की जाती है। हम पूछना चाहते हैं देश के प्रधानमंत्री से, इन कांग्रेस के लीडरों से पूछना चाहते हैं, क्या ये सही काम हुआ? जब हमने देखा तो हमने एहतजाज किया, हमने आवाज उठाई, हमने उसकी मजम्मत की। आप बताइए कि रोड पर लाकर उन बच्चों को जब मारा जाता है, मजमे को जमा किया जाता है और मजमा थाली बजाता है, ये मजमा उन बच्चों को जब जिस्म पर लट पड़ रही थी और वो मजमा अगर थाली मार रहा था, सीटी मार रहा था, मैं आप पर छोड़ता हूं, आप फैसला कर लो। उनका बच्चों पर लट का मार पड़ना, उनके खुशी का इजहार करना, उनकी सीटी बजाना, उनके नारे लगाना, वो मोहब्बत है या नफरत है, या फैसला आप कर लो, ये फैसला आप कर लो। मैं जब कभी भी उस वीडियो को देखता हूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये गांधी का जमीन है, ये सरदार पटेल की जमीन है, जिन्होंने इस देश के लिए क्या क्या नहीं किया। क्या पुलिस को खत्म कर दें हम? क्या कोर्ट को बंद कर दें हम? क्या इंडियन पीनल कोड को, सीआरपीसी को खत्म कर दें कि जिस किसी को लाओ रोड पर जमा करो और मारो और सीटियां बजाओ, खुशी का इजहार करो? अरे उन बच्चों को मारने से उन बच्चों के जिस्म पर तो लट पड़ी जरूर, मगर तुमने लट लेकर भारत के कानून को लटों से तुमने मारा, भारत के कानून की तौहीन की है मारने वालों ने और सरकार ने। मुझे आज भी समझ में नहीं आता कि उन बच्चों पर क्या गुजरी होगी, उन बच्चों पर क्या गुजरी होगी, उन बच्चों के मां बाप पर क्या गुजरी होगी। कहां है मेरी इज्जत? कहां है मेरी इज्जत? कौन उनकी इज्जत की लाज रखेगा? ये बात इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि 1999 22 सितंबर को मैं एमएलए था, मेरे ही विधानसभा में वहां की पुलिस ने मुझे भी लठों से मारा था, रोड पर मारा था। एक नहीं, चार चार पुलिस वालों ने मिलकर मुझ पर लटे बरसाई थी।
मेरे सर पर 10 या 12 टांके लगे थे, जिस्म का कोई ऐसा हिस्सा नहीं था जहां पर पुलिस की लट मुझ पर नहीं पड़ी थी। मेरे अजीज दोस्तों, मैं तकलीफ जानता हूं, मैं वो तलब जानता हूं, इसलिए उन बच्चों के बारे में कह रहा हूं। मैंने कई रात तक नहीं सो सका जब पुलिस की जब नजारे मुझे याद आते थे कि कैसे एक एमएलए को रोड पर मार रहे थे। और मेरे मरहूम वालिद, उस वक्त उन्होंने मुझसे कहा कि तुमको जो मारा गया है, याद रखो अल्लाह की लाठी में आवाज नहीं होती है। जो हुकूमत तुम पर हमला की है, उस वक्त ही मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू थे। उसके 5 साल के बाद जब इलेक्शन हुआ, वो चंद्रबाबू नायडू जिसके पास 170-180 एमएलए थे, उस वक्त के आंध्र प्रदेश में वो शायद 50 एमएलए पर आ गया था। तो यकीनन मजलूम की हाय, मजलूम की तकलीफ, अल्लाह उसको रायगा जाने नहीं देता। और जिन्होंने मजलूमों को मारा है, तुम तैयार हो जाओ, कुदरत अपना इंसाफ करेगी। अरे हम क्या कर सकते हैं, वो तो सबका रब है, वो इंसाफ करेगा। मगर हमको क्या करना है, हमको मुत्तहिद होना है, हमको अपने वोट की ताकत के जरिए अपने उम्मीदवार को, अपनी पार्टी को मुस्तहकम करना है। इसमें कोई गलत काम नहीं है, कोई गलत काम नहीं है इसमें। लोग बोलेंगे कि ओवैसी की पार्टी को वोट देने से ये जज्बाती तकरीर करता है, भड़काऊ भाषण देता है। लोग बोलते हैं कि इससे तनाव फैलता है। मैं तनाव नहीं फैला रहा हूं, मैं सच्चाई को बयान कर रहा हूं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, बताओ आप 27 साल से भाजपा जीत रही है, इसका जिम्मेदार क्या तुम असदुद्दीन ओवैसी को बना दोगे? तुम बोलते हो कि मैं खड़े होने से फुला होता है। अरे बताओ कांग्रेसियों, तुम्हारा वो नौजवान जो पूरे भारत में चल रहा है मगर गुजरात में नहीं चल रहा है, वो अमेठी में हार गया, अपने आबाउजदाद की सीट नहीं जीत सका, क्या मैं था वहां पर? क्या मेरी पार्टी ने इलेक्शन लड़ा था? नहीं लड़ा था। तो आपको सोचना है, आप अपने वोट को जाय होने मत दीजिए। अगर आप कांग्रेस को या वो छोटे रिचार्ज को वोट देंगे तो उससे बीजेपी को फायदा होगा, उससे बीजेपी को फायदा होगा। मेरी बात जहन नशीन कर लो। मैं बन्नी पश्चिम की सरजमीन पर आप गयूर लोगों के दरमियान में खड़े होकर एक और सच्चाई को बयान कर रहा हूं। किसी पार्टी को सत्ता में आने से रोकना हमारा काम नहीं है। हमारा काम यह है कि हमारा नुमाइंदा जीते, हमारे लड़ने वाला जीते। अब लोग बोलेंगे इसकी मिसाल दो, तो भारत की पार्लियामेंट में भाजपा के 300 एमपी हैं और मजलिस के 2 एमपी हैं। और आप जानते हैं कि अल्लाह के फजलो करम से जब मैं और इम्तियाज जलील खड़े हो जाते हैं, हमको सिर्फ 5 मिनट की तकरीर का मौका मिलता और 5 मिनट में हम दलायल के साथ भारत के संविधान के तहत भाजपा के चेहरे को बेनकाब करते हैं और पूरे बीजेपी के एमपी खड़े होकर पुकारते हैं कि ओवैसी बैठ जा। हम कहते हैं बैठने के लिए ही नहीं आए हैं, यहां लड़ने के लिए आए हैं। कोई भाजपा का बोलता कि इसको खामोश करो, हम कहते हैं कि हमारी जबानें खामोश नहीं होंगी। हम मौत हमको खामोश कर सकती है, मगर जो पैगाम ओवैसी आपको दे रहा है, मुझे जाना है इस दुनिया से, मगर मैं जो पैगाम दे रहा हूं, खामोशी को तोड़ना पड़ेगा, अपने हक के लिए लड़ना पड़ेगा। और उस वक्त होगा जब आप मुत्तहिदा तौर पर अपने के वोट का सही इस्तेमाल करेंगे। मेरी तकरीर में ना वो ताकत है और ना वो तासीर है, मेरे वो जज्बात में उतनी ताकत नहीं है कि तुम्हारे दिलों को मोड़ सके। मगर मैं तो सिर्फ यही उम्मीद करता हूं कि अल्लाह आपके दिलों को, इस दुनिया को बनाने वाला अगर आपके दिलों में मजलिस की मोहब्बत को डालेगा, तो यकीनन यहां से शकील समा की कामयाबी होगी और दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं पाएगी इंशाअल्लाह ताला। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये चंद गुजारिशात मुझे आप तक रखना था। आप देख रहे हैं कि बिलखिस का भी, बिलखिस बानों का भी एक मसला है।
मुझे अब तक समझ में नहीं आया कि कैसे भाजपा और ये छोटी रिचार्ज पार्टी के लोग एक लफ्ज इस बानों के ऊपर नहीं बोलना चाहते, एक लफ्ज नहीं बोलना चाहते। आप बताइए मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मोरबी में ब्रिज गिरता है, 150 लोगों की मौत हो जाती है, 50 बच्चे मर जाते हैं, उसमें 2 साल का बच्चा भी था, तो भाजपा क्या कहती है? हमने वहां पर हमारे विधायक का टिकट काट दिया, टिकट काट दिया। हम भाजपा सरकार से पूछना चाहते हैं, वो जो ब्रिज का कॉन्ट्रैक्ट आपके विधायक एमएलए को दिया गया था या दौलतमंद की कंपनी को दिया गया था, जिसमें कंडीशन ये लिखा गया कि वो जिम्मेदार भी नहीं होगा, यानी 150 लोग मर जाते हैं और गुजरात की जनता को उनकी आंखों में धूल झोंक कर कहा जा रहा है कि भाजपा ने उसको टिकट ही नहीं दिया। बताइए आप किसको बेवकूफ बना रहे हैं? 150 लोग रात के अंधेरे में गिरकर डूब के मर गए, क्या गुजरी होंगी उन लोगों पर, क्या गुजरी होगी उन परिवार पर, उन खानदान वालों पर जो अपने बाप मां बहन अपनी औलाद की लाशों को देखा होगा। ये अजीब, यहां पर हम देखते हैं कि कोई पत्थर फेंकेगा तो रोड पर लाकर लटों से मारा जाएगा, और जो ब्रिज गिरता है जिसकी वजह से, उसको भाजपा अब तक अरेस्ट नहीं करती है, उसको अभी तक गिरफ्तार नहीं करती है। वो आराम से अपने कमरे में, घर में एयर कंडीशन कमरे में सो रहा है और कह रहा होगा कि नहीं नहीं, भाजपा की सरकार है, लठ मारना तो जूते खाना पुलिस से किसी और की किस्मत में है, मैं तो अपने प्यारों की सरकार है, मुझे कुछ नहीं होगा। बताइए आप ये कौन सा इंसाफ है? और फिर ये कहती है कि गुजरात हमने बनाया, कौन सा गुजरात आपने बनाया बताइए? सबसे कम तनख्वाहें गुजरात में आरबीआई की रिपोर्ट है, सबसे ज्यादा बेरोजगारी बढ़ते जा रही है, महंगाई बढ़ते जा रही है, तनख्वाहें कम हो गई हैं, मगर ये लोग आपके सामने आकर झूठ को बयान करते हैं। बहरहाल मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आप तमाम का शुक्रगुजार हूं कि आप इस जलसे में आए। 1 दिसंबर के दिन पतंग के निशान पर बटन दबाइए और शकील समा को कामयाब करिए। मैं बन्नी पश्चिम की आवाम से, मैं आपके सामने पूरे दिल की गहराइयों से आपसे अपील कर रहा हूं कि आपके इस इलाके की नाइंसाफी का खात्मा उसी वक्त मुमकिन होगा जब आप अपने वोट से अपनी पार्टी और अपने पार्टी के उम्मीदवार को कामयाब करेंगे। आप दुआ भी करिए, कोशिश भी करेंगे। हां, मेरे जाने के बाद भाजपा के लोग भी आएंगे, कांग्रेस के लोग भी आएंगे, छोटी रिचार्ज पार्टी के लोग भी आएंगे, और मेरे आने के बाद बोलेंगे बन्नी पश्चिम में हम आसमान से तारे तोड़कर तुम्हारे कदमों में रख देंगे। तो आप उनसे पूछना, इतने साल तुमने क्या किया, इतने साल तुमने क्या किया यहां पर, कितने बार तुमने विधानसभा में आवाज उठाई? आपका गुजरात की विधानसभा में कोई नुमाइंदा नहीं था, लोकसभा में आपका खादिम था, आपका दीवाना था, हमने आवाज उठाई। शकील समा जीत कर जाएगा तो गुजरात की विधानसभा को हिला के रख देगा बन्नी पश्चिम की आवाम के इंसाफ के लिए। मैं आपको इस बात का तहखुन देता हूं।